हेलो दोस्तों, मैं हूं तुषार साहू एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज हमारे पास में एकदम लेटेस्ट 8 इंच का JBU का बेस ट्यूब है जो कि अभी हम लोग इंस्टॉल किया है। इसका बेस का पावर काफ़ी बढ़िया है। सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम के साथ में एम किट लगा के इसका इंस्टॉलेशन किया गया है। बेस का पावर आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है। 8 इंच का साइज़ है, ब्लैक एंड ऑरेंज कॉम्बिनेशन का आपको मिलता है। बढ़िया ब्रांडेड ये बेस ट्यूब है। आप भी अपनी बोलेरो गाड़ी या फिर कोई भी सेडान या हैचबैक कार के लिए इसे प्रेफर कर सकते हैं। तो भाई वीडियो को आप आखिर से देखिएगा। इसका फुल साउंड टेस्ट मैं आपको बताऊंगा कि कितना बेस पावर आपको इसका मिलता है। तो 8 इंच का ये बेस ट्यूब है। तो आप हेडफोन लगा लीजिए और सुनिए भाई इसकी साउंड की क्वालिटी।